सोमवार रात से ही हो रही मूसलाधार बारिश से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। नगर में जगह जगह पानी भर गया, जिससे लोगों को तमाम परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। नगर की स्टेशन रोड, माल गोदाम रोड एवं चमन चौराहा रोड पूरी तरह से जलमग्न हो गए हैं। इसके अलावा मोहल्लों में भी भारी जलभराव हो गया है। मोहल्ला पठान, मोहल्ला रंगरेजान एवं मछली मंडी सहित कई स्थानों पर जलभराव हो गया है, जिससे लोग काफ़ी परेशान हैं। मोहल्ले वासियों का कहना है कि नगरपालिका द्वारा नालियों की नियमित सफाई नहीं कराई जाती है, जिस कारण बरसात का पानी नालियों से पास न होकर मोहल्ले वासियों के दरवाजों पर भर जाता है।